Hello everyone, this is Mansoor Mustafa. In this video, I'll explain the MCQs from the past papers of Cambridge O-Level for the topic of energy, work and power. I have divided this chapter into these subtopics. So first of all, I'll explain the questions from the forms of energy and the energy changes, then from the sources of electrical energy, then work, then power, and at the end, I'll explain the questions related to the efficiency. So let's begin with the first subtopic. Now, before discussing the questions, let's have a recap of what is an energy. Now, when we talk about the energy, energy is the ability to do some work. And energy is categorized into different groups. There are broader categories of energy that are kinetic energy and potential energy. Kinetic energy means energy which is due to the moment. There can be different forms of kinetic energy, just like thermal energy, mechanical energy, electrical energy, and magnetic energy. These are all forms of energy in which moment is involved. On other side, we have a broader category of energy, that is the potential energy. Potential energy means energy which is stored in a system. Now that stored energy can be chemical energy which is stored due to any chemical change which involves food, battery or the fossils. Then we have elastic potential energy, nuclear energy, and the very important type of potential energy, that is the gravitational potential energy, which is the energy stored when an object moves against the gravity. Now, except these two types, there are other forms of energy, just like we have sound energy and light energy. Now, when we talk about the different forms of energy, so these are the two forms which we have to calculate, means ke we are required to calculate kinetic energy and gravitational potential energy. So for calculating kinetic energy, we have formula half mv square, where m is the mass of substance and v is the speed of the substance. Same like if you want to calculate gravitational potential energy, that is equals to mass multiplied by gravitational field strength multiplied by height of the object above the ground. So these are the two important formula which we'll be using in the questions. Now remember one thing, energy, SI unit of energy is joule. Whether it's a kinetic energy, potential energy, or any other kind of energy, all forms of energies are calculated in joule. Now when we talk about the energy, there is very important law which is called the law of conservation of energy. According to this law, energy can neither be created nor destroyed. It can only be converted from one form to another. It means that you cannot create your own energy or you cannot destroy the existing form of energy. What you can do, you can only convert one form of energy into other according to your requirement. For example, if you require electrical energy, so you can convert any other form of energy into the electrical energy. This is what you can do, which we called it as an electricity production. Okay, now moving to the questions. Now first question is that a child of mass 30 kilogram is moving at any speed of 4 meters per second when she reaches the bottom of the slide. What is her kinetic energy? Now in this question you are given mass in kilograms and speed in meters per second, and you want to calculate kinetic energy. Now before solving the question, let me clear one thing. If you are finding the energy in the joule, which is the SI unit, then it's necessary that all other units must also be in SI system. Means, for example, if mass were not given in kilogram, the first step could be we had to convert this mass into kilogram and then find the kinetic energy. But in this question, we are already given in SI systems, so we'll apply the formula for kinetic energy, that is half mv square. And if we put the values, mass is 30 kilograms and speed is 4. So if we take the square of that 4, that becomes 16. So we'll get a kinetic energy, that is 240
joules. So option C is the correct one. Now in second question, again you have to calculate the kinetic energies, but in this question you have to compare according to their values. Means ke you have to find out which one has the least value, least kinetic energy, and which one is the most. So you have to arrange according to their increasing orders. Means ke aapne sabse pehle jo smallest hai aapne usko rakhna hai, then second one, then finally you have to put the highest value. So kis tarah solve karenge? Again we'll apply the formula for the kinetic energy and we'll calculate the kinetic energy for all three these given points P, Q and R. So agar hum kinetic energy calculate karein using same formula, so we get value 4.5 joules for the P, 4 joules for the Q and 2.5 joules for the R. So according to question, agar hum inko arrange karein smallest first, so our sequence becomes R then Q then P. It means ke option D is the correct one. Now moving to the third question, a 2 kilogram mass is moving at an constant speed. The kinetic energy of the mass is 400 joules. What is the speed of the mass? Now in this question you are already given the kinetic energy and the mass. Aapne batana hai ki agar ek object hai which is having a mass 2 kilogram and moving at a constant speed jiski kinetic energy 400 joule hai, to what should be its speed? Ye jo constant speed is ki aapne value find karni hai. So kis tarah solve karenge? First of all we apply the same formula for the kinetic energy, that is half mv square. So is formula mein agar hum values put karein, for kinetic energy we have 400, on other side we have half multiplied by mass is given as 2 kilograms, so 2, and we put v square. So now if we solve it, 2 se 2 cancel ho jayega, so v square becomes 400. Now as we have to find the value of v, so we'll take the square root on other sides, so that will give us the value 20 meters per second. It means ke option B is the correct one. Now in next question, again this is the same type of question, we have to calculate kinetic energy. So this is a self-explanatory question, I'm just showing you the solution. So if you have still any difficulty, so just go through the solution, then you will have an idea ke how kinetic energy is calculated. Now moving to the next question, again this is the same type of question as we solved question number 3. You are given the mass which is 2 kilograms and the kinetic energy, that is 300 joules, and you have to find the speed of the object. Now same way as we solved in question number 3, we find the speed, but in this question if you just observe, we are getting answer 17.2 meters per second, but in given options we don't find this value. Then you have to choose the nearest option. Means ke agar is tarah ki situation aa jati hai jahan par aapko exact value nahi mil rahi in the given options, then you will choose the nearest option. So the nearest option for this value is option C. Now the next question is that a rocket of total mass M is traveling with an speed V. The engine of the rocket is fired and the fuel is used up. Jab engine fire ho jata, it means it is being separated from the rocket or some of the fuel is being consumed. So definitely usse kya hoga? Ke iska jo mass hai, that will reduce. Means ke ab kitna reduce ho raha hai? The mass of the rocket decreases M by 2. It means ke mass jo hai wo 50% reduce ho gaya ya half reh gaya. And the speed increases to 2V. Means ke speed jo hai rocket ki, that is now doubled. Ab aapne batana hai ki agar ye changes occur hoti hai, to what happens to the kinetic energy of the rocket? So how we'll solve? First of all we'll apply the formula for the kinetic energy. Ab agar hum is formula mein values put karein, as mass is going to be half, so that will become M upon 2, and speed is going to be double or 2V, so we'll put 2V. Ab agar hum isko solve karein, so 2V means ke iska agar hum square loenge, that will become 4V. Now as we have to compare, to ab hum ye karte hain, is 1 upon 2 ko separate kar dete hain, and if we just divide this 4 by 2, to so we will get 2mv square. Now humne kya cheez find karna hai, we have to compare the kinetic energy of right now we have to compare the kinetic energy with the it had the kinetic energy before
firing the rocket and means the consumption of fuel. So what will happen? So that will become 2 1 upon 2 mv square. That means ke now the kinetic energy is doubled as compared to it was the it was in previously. So now correct option kaun sa hona chahiye? That is option A. It is doubled. Now moving to the next question. Now in this question, what we have to find, a javelin has a mass 0.40 kilograms. The javelin is released with a kinetic energy of 250 joules. What is the speed of the javelin? Ab ye javelin hota kya hai? This is the javelin. Now isko hum kis tarah solve karenge? Same way like we solved question number 3 and question number 5. We are given kinetic energy, so just put the value and solve this for the V, so we'll get an answer 25 meters per second. If you find difficulty how we have solved, so just pause the video and see the solution. Now moving to the next question, a lorry of mass 10,000 kilograms takes 5,000 kilograms of sand to the top of hill that is 50 meter high. A lorry hai, you can consider it is a truck which is having a mass of 10,000 kilograms. Or is 10,000 kilograms mein jo sand hai, that is 5 kilograms filled. Means ke 10,000 kilograms ki lorry hai, which is being filled with a 5,000 kilograms of sand and which is moving to the hill, which is having a height of 50 meters. Ab height pe pahunchne ke baad, it unloads the sand and then returns back to the bottom of the hill. Means ke top pe wo sand ko unload karti hai lorry, then returns back to the bottom of the hill. Ab aapne batana hai ke what is the overall gain in potential energy. It means ke jab lorry upar ja rahi hogi to definitely it will gain energy, jab wo niche aayegi it will lose energy. To aapne batana hai overall jo uski energy gain hoga wo kitna hoga. So how we'll solve the question? First of all, jo gravitational potential energy hai, that has a formula, mass multiplied by gravity and multiplied by height. So first of all, hum ye find karte hain when lorry is going to the top of the hill. To jab top ke upar ja rahi hogi, to it in that condition it will gain the kinetic energy. To wo hum kaise find karenge? Dekhen, jab top ke upar ja rahi hai to lorry ka mass bhi hai plus usme jo sand hai uska mass bhi hai. To it means ke we have total mass 15,000, means ke 10,000 for the lorry and 5,000 for the sand. So total mass ho gaya 15,000 multiplied by gravitational field is 10, that is in value 10, and the height of the hill, that is 50 meter. So we'll get the gravitational potential energy, that is 75 lakh joules. So this is the gravitational potential energy which the lorry will gain while moving from the ground to the hill. Now when it will return back, so is condition mein kya hoga? As it is going to the ground, so jaise height decrease hogi, so it means ke jo gravitational potential energy wo lose karegi. Ab wo lose kitni karegi? Now we have to find according to the same formula. So ab now the thing is that jab usne sand ko unload kar diya, so it means ke while returning uska jo mass hoga, that will be the only mass of the lorry. Usme jo sand ka mass hoga wo include nahi hoga. So it means ke mass mein sirf 10,000. Again we have the same values for g and 50, for the height. So now if we calculate, that is 50 lakhs joule. So that is the loss in potential energy while return mein. Ab humne overall gain find karna potential energy ka, to 75 lakh was gain and 50 lakh is the loss. To ab agar hum find kare isme se ke remaining jo gain hoga kitna hoga, so that will be 25 lakh joules. So that is option B is the correct one. Okay, so option, sorry, not option B but option C is the correct one. This one is the correct option. Now moving to the next question, a crane moves its load diagonally as shown. By which distance is the weight of the load multiplied to calculate the change in gravitational potential? इस क्वेश्चन में सिंपली आपने बताना है कि अगर आपने चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करना हो तो कौन सा डिस्टेंस आप यूज करेंगे. नाउ एज ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी डिपेंड्स ऑन द हाइट, तो इट मींस कि आपने वो डिस्टेंस यूज करना है जो कि
हाइट पर है. सो द लोड इज बीइंग टेकन फ्रॉम दिस पॉइंट टू, मींस के लोड जो मूव कर रहा है दैट इज फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट. तो इसका जो वर्टिकल डिस्टेंस होगा, जो हाइट होगी, दैट इज बी. सो यू हैव टू टेक बी इफ यू वॉन्ट टू कैलकुलेट चेंज इन ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट द डायग्राम शोज अ कर्व्ड ट्रैक. अ बॉल इज रिलीज्ड फ्रॉम द पोजिशन शोन. एट विच पॉइंट डज द बॉल हैव मैक्सिमम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. आपने बताना है अगर आप इस बॉल को एक कर्व पाथ पे रिलीज करेंगे तो किस पॉइंट पर इट विल हैव मैक्सिमम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. नाउ एस ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी डिपेंड्स ऑन द हाइट. तो इसका मतलब है जिस पॉइंट की हाइट सबसे ग्रेटर होगी इट विल हैव मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी एट दिस पॉइंट. सो इफ यू कंपेयर द हाइट ऑफ दीज पॉइंट्स ए बी, दिस पॉइंट इज सी एंड डी. सो सबसे ज्यादा जो हाइट है दैट इज फॉर पॉइंट ए. सो इसका मतलब है पॉइंट ए पे दिस बॉल विल हैव मैक्सिमम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट वन. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस इज ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन एज प्रीवियस वन, बट द डिफरेंस इज दैट इसमें आपने ये बताना इफ यू आर रिलीजिंग द बॉल वेयर इट विल हैव मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी. प्रीवियस क्वेश्चन में आपने बताया था मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी कहाँ पर होगी, यहाँ पर आपने बताना है मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी. अब हम थोड़ी सी इसकी मोशन कंसिडर कर लेते हैं. देखें एट दिस पॉइंट एज इन प्रीवियस क्वेश्चन वी कंसिडर कि इट विल हैव मैक्सिमम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. नाउ व्हेन दिस बॉल विल स्टार्ट रोलिंग डाउन, अब क्या होगा, एज हाइट इज डिक्रीजिंग इट मीन्स के इट विल लूज इट्स पोटेंशियल एनर्जी. अब जितनी पोटेंशियल एनर्जी लूज करेगा, अगर हम थियोरेटिकली ये कंसीडर कर लें कि जो अदर फॉर्म्स हैं जस्ट लाइक हीट एंड साउंड उनको अगर हम नेग्लेक्ट कर दें तो वी कैन से दैट जितनी पोटेंशियल एनर्जी वो लूज करेगा दैट विल बी कन्वर्टेड इनटू काइनेटिक एनर्जी. बिकॉज अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी जितनी टोटल एनर्जी होगी दैट विल बी कंजर्व, दैट विल रिमेन सेम. तो अब क्या होगा, इट मीन्स के यहाँ पर क्या हो रहा है, पोटेंशियल एनर्जी लूज करता जाएगा फ्रॉम पॉइंट ए टू पॉइंट सी बिकॉज सी इज एट द बॉटम. सो अब क्या होगा, when this ball start moving from point A to point C, it will start losing its potential energy and it will start gaining kinetic energy. It means ke from A to C potential energy decrease hogi, kinetic energy increase hogi. Now when it will reach point C, ab jab ye C se D ki taraf move karega, as again it is moving at the height, so it will start gaining potential energy again. So, अब क्या होगा, जितनी उसने काइनेटिक एनर्जी गेन करनी थी उसने कर ली. अब दोबारा जब ये सी की तरफ मूव, सी से डी की तरफ मूव करेगा तो इट विल स्टार्ट लूजिंग इट्स काइनेटिक एनर्जी. तो नाउ इट मींस के अब मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कहाँ पर होगी, दैट विल बी एट पॉइंट सी बिकॉज ए से सी तक काइनेटिक एनर्जी गेन कर रहा है, दोबारा जब सी से डी की तरफ जाएगा इट विल लूज काइनेटिक एनर्जी. तो इट मींस के इट विल हैव मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट C. Now, next question is almost similar type of question as previous one, but the difference is that इसमें आपने सिर्फ ये बताना है कि maximum kinetic energy किस point पर होगी और किस time होगी. It means के will it be for all positions, means के जितनी बार ये rotate करता रहेगा हर बार क्या maximum kinetic energy point 3 पर होगी, या फिर each time it will lose some of the energy. तो ये आपने बताना है. Now as इन प्रीवियस क्वेश्चन वी कंसीडर कि पहली बात तो ये कि इसकी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम कहाँ पर होगी, दैट इज एट पोजीशन 3. बट जब ये एक बार पोजीशन 3 पे आने के बाद दोबारा जब सेकेंड टाइम आएगा ड्यू टू सम लॉसेस इन एनर्जी जस्ट लाइक दिस बॉल हैज़ टू ओवरकम द एयर रेजिस्टेंस और अदर लॉसेस, तो उसकी वजह से क्या होगा कि नेक्स्ट टाइम जो ये काइनेटिक एनर्जी गेन करेगा that will be less as compared to the kinetic energy which it had first time. तो इसका मतलब होगा every time इसकी जो gain in kinetic energy होगी वो decrease होती जाएगी. So now according to this अब हमने answer करना है. तो इसका मतलब है first इसकी जो position होगी that is position 3 and position 3 पे it will have means के when it reaches the first time as position 3 तो उस वक्त इसकी जो kinetic energy होगी that will have maximum. So it means the option C is the correct one. And now moving to the next question. A child slides down a slide. Or is child ka jo weight hai, that is 250 newton.
The height of the slide is given 7 meters. The work done against the friction as the child travels down the slide is 1300 joule. अब ये जो वर्क है अगेंस्ट फ्रिक्शन, इट मीन्स के दैट इज द दैट विल बी कंसीडर्ड एज लॉस, बिकॉज जब ये काइनेटिक एनर्जी या जो भी इसके पास मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होगी आउट ऑफ फ्रॉम दैट एनर्जी, ये जो वर्क है दैट विल बी लॉस्ट अगेंस्ट द फ्रिक्शन. तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो वील कंसीडर इट एज अ लॉस. तो अब आपने बताना है मीन्स के इंक्लूडिंग दिस लॉस वट विल हैव इट्स मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी एंड फाइनल काइनेटिक एनर्जी वेन इट विल रीच टू द बॉटम. सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम इसकी कैलकुलेट करें मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी विच इट विल हैव एट मैक्सिमम हाइट, तो कैसे फाइंड करेंगे? फार्मूला फॉर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जीज एम जी एच एंड एम जी मास मल्टीप्लाई बाई ग्रेविटी दैट इज इक्वल टू वेट. अभी हम क्यों करें? बिकॉज इन दिस क्वेश्चन वी आर गिवन वेट, सो दैट एम जी विल बिकम इक्वल टू वेट. और हाइट कितनी है? 7. तो अगर हम 7 से मल्टीप्लाई करें वेट को तो वील गेट 1750. तो 1750 जोल इज द मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी इट विल हैव वेन दिस चाइल्ड इज एट द टॉप ऑफ द स्लाइड. अब जब ये स्लाइड डाउन करने लगेगा तो इट मीन के दैट पोटेंशियल एनर्जी विल बी कन्वर्टेड इनटू काइनेटिक एनर्जी प्लस द वर्क विच इज विच ही इज डूइंग अगेंस्ट द फ्रिक्शन. तो इसका मतलब ये होगा कि अब ये जो ग्रेविटेशन चेंज इन ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी है या लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी है दैट इज, अब हम किस तरह फाइंड करेंगे? दैट इज वी हैव टू सब्ट्रैक्ट दिस लॉस फ्रॉम दिस ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी. तो रिमेनिंग जो वैल्यू होगी दैट विल बी कन्वर्टेड इनटू काइनेटिक एनर्जी. सो अगर हम 1750 से 1300 माइनस करें तो वील गेट 450 जूल्स. तो इट मीन्स के इसकी मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी? दैट इज 750. बट जब ये बॉटम पे पहुंचेगा तो इसकी रिमेनिंग काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी? दैट इज ओनली 450 जूल्स. सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट वन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट अ पर्सन थ्रोज अ स्टोन सो दैट इट फॉलोज द पाथ शोन इन द डायग्राम. इन विच पोजिशन डज द स्टोन हैव द मोस्ट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. अगेन आपने बताना है कि आउट ऑफ दीज फोर पॉइंट्स मैक्सिमम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कहाँ पर होगी? सो डेफिनेटली दैट विल बी पॉइंट एट पॉइंट बी. रीजन इज दैट पोटेंशियल एनर्जी डिपेंड्स ऑन हाइट. तो जिस पॉइंट की हाइट सबसे ग्रेटर होगी इट विल हैव मोस्ट पोटेंशियल एनर्जी एट दिस पॉइंट. सो ऑप्शन बी इज द करेक्ट वन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट a swimmer dives into a very deep pool at high speed. He slows down as he moves towards the bottom of the pool. What is the overall energy transformation as the diver moves downwards through the water? अब हम इस क्वेश्चन को थोड़ा डायग्राम के थ्रू सॉल्व करते हैं. नाउ देखें when the swimmer starts diving तो इस पोजीशन पे क्या होगा? इट विल हैव बोथ काइनेटिक एनर्जी एंड ग्रेविटेशन पोटेंशियल. रीजन इज दैट काइनेटिक एनर्जी क्यों होगी? बिकॉज ही हैज जस्ट स्टार्टेड मूविंग सो इट विल कंटेन काइनेटिक एनर्जी. और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्यों होगी? बिकॉज दिस पॉइंट इज अबव द ग्राउंड सो डेफिनेटली दिस विल हैव पोटेंशियल एनर्जी एज वेल. अब जब ये डाइव करके नीचे की तरफ आएगा देन वॉट विल हैपन? बिकॉज अकॉर्डिंग टू द गिविन कंडीशन इसकी जो स्पीड है दैट इज बीइंग रिड्यूस्ड. ठीक है ना, ही स्लोस डाउन एज ही मूव्स टू द बॉटम. तो अगर इसकी स्पीड रिड्यूस हो रही है दैट मींस कि उसकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो भी रिड्यूस हो जाएगी. बिकॉज काइनेटिक एनर्जी डिपेंड्स ऑन मास एंड स्पीड. मास विल रिमेन सेम, उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, बट एज स्पीड इज रिड्यूसिंग सो इट मींस कि उसकी जो काइनेटिक एनर्जी वो भी रिड्यूस हो जाएगी. अब अगर हम पोटेंशियल एनर्जी को कंसीडर करें नाउ एज ही इज मूविंग टू द बॉटम तो इसका मतलब ये होगा इसकी हाइट भी रिड्यूस हो रही है. तो हाइट के रिड्यूस होने से उसकी जो ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी है वो भी रिड्यूस हो जाएगी. बिकॉज ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी डिपेंड्स ऑन द हाइट. तो इसका मतलब ये होगा कि इस पॉइंट पर जितनी इसके पास काइनेटिक प्लस पोटेंशियल एनर्जी या इन दोनों का जो सम है वो जैसे जैसे ये नीचे आता जाएगा ये ओवरऑल दोनों का जो सम है वो रिड्यूस होता जाएगा. नाउ क्वेश्चन इज दैट अगर ये सम इन दोनों का जो सम है या जो ओवरऑल एनर्जी है अगर ये रिड्यूस हो रही है तो ये एनर्जी कहाँ जाएगी? बिकॉज अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी टोटल एनर्जी विल रिमेन सेम. तो इसका मतलब ये द लॉस इन दीज टू टाइप्स ऑफ एनर्जीज विल बी कन्वर्टेड इनटू द हीट. बिकॉज जब ऑब्जेक्ट मूव करेगा इट विल गेन सम अमाउंट ऑफ हीट. तो इसका मतलब जो इन दोनों एनर्जीज का लॉस होगा दैट विल बी कन्वर्टेड इनटू थर्मल एनर्जी और हीट. तो
अब अगर हम ऑप्शंस को कंसीडर करें तो ओवरऑल एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन क्या हो रही है, काइनेटिक प्लस ग्रेविटेशनल इज बीइंग कन्वर्टेड इनटू द थर्मल एनर्जी. सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट वन. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट द डायग्राम शोज द पाथ ऑफ अ डाइवर आफ्टर लीविंग अ प्लेटफॉर्म एंड बिफोर एंटरिंग द वाटर इनटू द स्विमिंग पूल. The gravitational potential of the diver is zero when he is the surface of the water. Means के इस point पर surface of water पे gravitational potential energy zero है. Which statement about the diver's energy along the path is correct? आपने बताना है कि इस path में कौन सा जो statement है वो correct है. अब हम one by one सारे statements को देखते हैं. First is that at point X he has only gravitational potential energy. अब हम देखते हैं कि ये पॉइंट ट्रू होगा या नहीं. तो देखिए दिस इज द पॉइंट एक्स. नाउ अगर हम इस पॉइंट पर कंसीडर करें एज एट दिस पॉइंट दिस डाइवर इज मूविंग, यहाँ पर रेस में नहीं है, मूविंग. सो अगर ये मूविंग है तो डेफिनेटली इट विल पजेस काइनेटिक एनर्जी. ठीक है, तो इट मीन्स के स्टेटमेंट ए करेक्ट नहीं हो सकती कि ये सिर्फ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी पजेस करेगा. अब हम आते हैं पॉइंट बी पे. नाउ पॉइंट बी इज दैट At point X, he is only kinetic energy. अब ये भी नहीं हो सकता because according to the question, gravitational potential energy zero कहाँ पर है? At the surface of the water. तो it means के this point X, which is above the surface of water, तो it will have some potential energy as well. तो इसका मतलब है point B भी correct नहीं है. अब आते हैं point C पे. His gravitational potential energy is always more than its kinetic energy. अब ये भी नहीं हो सकता. रीज़न इज़ दैट जब ऑब्जेक्ट मूव करता है तो कंटिन्यूसली उसकी पोटेंशियल एनर्जी और ग्रेविटेशनल एनर्जी वेरी करते रहते हैं. तो वी कैन नॉट से दैट एट एवरी पॉइंट इट्स ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी विल बी ग्रेटर देन इट्स काइनेटिक एनर्जी. सो द ओनली ऑप्शन रिमेनिंग इज दैट ऑप्शन डी, द सम ऑफ हिज ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी इज कॉन्स्टेंट. रीजन इज दैट अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ओवरऑल एनर्जी रिमेन्स सेम. जितनी अगेन लॉस करेगा पोटेंशियल एनर्जी दैट विल बी कन्वर्टेड into kinetic energy. So option D is the correct one. Now moving to the next question. A ball is held at rest at one side of the curved track. अब देखें इससे पहले भी हमने इस तरह का question solve किया था. उसमें सिर्फ आपने ये बताना था at which point it will have maximum kinetic energy or potential energy. But इस question में आपने ये बताना है कि जो changes हैं energy में वो कौन कौन से occur होंगे. Now one more thing कि अगर आप कंपेयर करें स्टार्टिंग एंड स्टॉपिंग पॉइंट को तो स्टॉपिंग पॉइंट इज लोअर देन द स्टार्टिंग पॉइंट. इसका मतलब ये होगा कि यहाँ पे जो ये इसकी जो एनर्जी है सम ऑफ द एनर्जी इज बीइंग लॉस्ट इन अदर फॉर्म्स. मतलब जनरली जो मेजर एनर्जी कन्वर्जन्स होंगे वो काइनेटिक एंड पोटेंशियल होंगे, बट अलॉन्ग विद दीज टू टाइप्स सम ऑफ द एनर्जी इज बीइंग लॉस्ट इन अदर फॉर्म्स. तो यहाँ पर जो मेजर फॉर्म होगा in which this energy lost, that is the heat produced. तो इसका मतलब है सम ऑफ द एनर्जी इज लॉस्ट इन हीट. सो हमने उसको भी कंसिडर करना है. अब हम देखते हैं कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे. नाउ अब देखें when this object start falling down, तो इसका मतलब होगा इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी होगी दैट विल बी कन्वर्टेड इन टू इट्स काइनेटिक एनर्जी प्लस हीट, बिकॉज ये हीट भी यहाँ पर गेन करेगा तो दैट एनर्जी विल बी कन्वर्टेड इन टू इट्स काइनेटिक एनर्जी एंड हीट. Now when this object will reach at the bottom, अब ये bottom पे पहुँचने के बाद दोबारा जब ये move करेगा in this direction, तो what will happen? Because अब ये दोबारा height पे जा रहा है तो it will gain potential energy. तो इसका मतलब जो kinetic energy इसने gain की थी that kinetic energy will be converted back into the potential energy, but along with the heat, because इस path में भी it will gain या there will be some heat generated. So the overall energy conversion is that potential energy which is being converted into kinetic energy plus heat, then this kinetic energy will convert it back into potential energy and heat. So option D is the correct one. Now the next question is that the graph shows how the height above the ground of a bouncing ball changes with the time. Which statement explains why the height of each peak decreases with the time? This question is somehow related to the previous question. तो देखिए अगर आप means के every time its
काइनेटिक एनर्जी इज डिक्रीजिंग, इसकी जो मोमेंट है मीन्स के इसका जो बाउंसिंग बैक अगर डिक्रीज हो रहा है दैट मीन्स के इसकी जो काइनेटिक प्लस जो पोटेंशियल एनर्जी वो दोनों डिक्रीज हो रही है। तो जो काइनेटिक एनर्जी ये लूज कर रहा है एवरी टाइम दैट इज बीइंग कन्वर्टेड इनटू हीट मीन्स के, या यू कैन से दैट दैट इज बीइंग लॉस्ट एज अ हीट। तो जिसकी वजह से एवरी टाइम ये जो बाउंसिंग बैक में जो काइनेटिक एनर्जी गेन करेगा दैट विल बी लेस एज कम्पेयर टू द प्रीवियस वन। तो वो लॉस कहाँ पर जा रहा है? इन द फॉर्म ऑफ हीट। सो ऑप्शन बी इज द करेक्ट वन, काइनेटिक एनर्जी इज कन्वर्टेड इन टू द थर्मल एनर्जी एट ईच बाउंस। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट द डायग्राम शोज अ बैटरी ऑपरेटेड मोटर लिफ्टिंग अ ब्लॉक ऑफ फूड एट अ कॉन्स्टेंट स्पीड, वट इज द ओवरऑल एनर्जी चेंजेस टेक प्लेस। आपने बताना है कि देर इज अ मोटर विच इज बींग ऑपरेटेड यूजिंग अ बैटरी एंड इट इज लिफ्टिंग अ वुडन ब्लॉक यूजिंग अ पुली। तो आपने ओवरऑल चेंजेस मीन्स के आपने इंटरमीडिएट जो एनर्जी चेंजेस हो गए उनको नहीं करना, आपने वॉट इज द फर्स्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी एंड वॉट इज द लास्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी वो आपने बताना है। सो लेट्स स्टार्ट कि देखें जब ये बैटरी है, बैटरी इज अ फॉर्म ऑफ केमिकल एनर्जी, तो इसका मतलब है अगर ये मोटर विच इज बींग ऑपरेटेड यूजिंग बैटरी तो फर्स्ट ऑफ ऑल कौन सी एनर्जी कंज्यूम होगी? दैट इज द केमिकल एनर्जी। अब बैटरी क्या करेगी? दैट विल कन्वर्ट मीन्स के जो केमिकल एनर्जी उसको कन्वर्ट करेगी काइनेटिक एनर्जी इन द मोटर, बट दैट इज नॉट रिक्वायर्ड इन द क्वेश्चन, तो वो हमने नहीं बताना। द फाइनल एनर्जी चेंज इज द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल बिकॉज ये वुडन ब्लॉक इज बींग लिफ्टेड। अब देखें जब वुडन ब्लॉक लिफ्ट होगा सो इसकी हाइट चेंज होगी, तो हाइट के चेंज होने से द एनर्जी चेंज विच विल अकर दैट इज द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। तो ओवरऑल एनर्जी चेंजेस इन दिस क्वेश्चन आर फ्रॉम केमिकल टू ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट वन। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट अ यंग चाइल्ड होल्ड्स अ बॉल ओवर द एज ऑफ द बॉलकनी, द बॉल हैज़ अ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। डेफिनेटली जब इसको होल्ड करेगा विच इज अबव द ग्राउंड सो इट विल हैव सम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। नाउ द बॉल इज देन रिलीज्ड, इट फॉल्स ऑन टू द कॉन्क्रीट पाथ बिलो एंड बाउंसेस बैक। जब ये इस बॉल को रिलीज करता है तो ये कॉन्क्रीट फ्लोर पर या कॉन्क्रीट पाथ पर ये बाउंस हिट करेगा, हिट करने के बाद इट विल बाउंस बैक। तो आपने ये बताना है वट आर द एनर्जी चेंजेस दैट आर टेकिंग प्लेस इन दिस मोमेंट। सो नाउ लेट्स स्टार्ट कि जब ये बॉल को रिलीज करेगा बॉय तो इट मीन्स के ऑन रिलीजिंग इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है दैट विल बी कन्वर्टेड इनटू काइनेटिक एनर्जी, इट मीन्स के इट विल गेन काइनेटिक एनर्जी बिकॉज इट्स मूविंग। अब ये काइनेटिक एनर्जी गेन करके जब ये इस ग्राउंड को हिट करने के बाद बाउंस बैक करेगा तो इट मीन्स के इस ड्यू टू इट्स बाउंसिंग बैक किस वजह से है ये? दैट इज इट्स इलास्टिसिटी। तो इट मीन्स के ऑन बाउंसिंग ऑन हिटिंग द ग्राउंड इट विल गेन इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी जिसकी वजह से ये बाउंस बैक करेगा। नाउ जब ये बाउंस बैक करके दोबारा ऊपर की तरफ जाएगा तो इट मीन्स के अब दोबारा इट विल गेन द काइनेटिक एनर्जी, जहां पर भी मोमेंट इन्वॉल्व होगी इट मीन्स के देर इज काइनेटिक एनर्जी। सो नाउ ओवरऑल क्या हो रहा है? फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स गेनिंग काइनेटिक एनर्जी, देन इट्स गेनिंग इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी एंड इट्स गेनिंग काइनेटिक एनर्जी अगेन ऑन बाउंसिंग बैक। सो ओवरऑल एनर्जी चेंजेस क्या होंगे? दैट इज काइनेटिक एनर्जी, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी एंड अगेन काइनेटिक एनर्जी। सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट वन। नाउ वी मूव टू द सेकेंड पार्ट ऑफ द चैप्टर दैट इज द सोर्सेस ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी। सो एज आई टोल्ड यू एट द स्टार्ट ऑफ वीडियो, इफ यू वॉन्ट टू प्रोड्यूस एनी फॉर्म ऑफ एनर्जी फॉर योर रिक्वायरमेंट द ओनली ऑप्शन फॉर यू इज दैट यू हैव टू कन्वर्ट एनी अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी इन टू योर रिक्वायर्ड फॉर्म। So as if we talk about the real life energy requirement, so we have means that we have very important energy which we require in our daily life, that is the electrical energy. So now we'll see ke what are the different sources from where we can obtain electrical energy. Thoda sa hum unka quick overview le lete hain, then we'll move to the questions. Now when we talk about the sources of electrical energy, that they can be categorized into two groups. Some are called renewable energy sources and some are called non-renewable energy sources. Renewable energy sources का मतलब ये होता है कि those sources are not actually being consumed while producing electricity. मतलब अगर आप उन sources से electricity produce करवा रहे हैं तो वो sources itself consume नहीं होते, उनका जो masses है वो consume नहीं होते, they remain at it, as it is, ठीक है ना? So those sources are called renewable sources.
बट देर आर फ्यू सोर्सेज, जब उनसे आप इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करवाते हैं तो व्हाट हैपेंस, दे सोर्सेज आर एक्चुअली बीइंग कंज्यूम, मतलब उनका जो मासेज हैं दे आर एक्चुअली बीइंग कंज्यूम, जिसकी वजह से एवरी टाइम वी रिक्वायर अदर मास ऑफ दोस sources, that's why we call them non-renewable sources. So example of renewable sources are solar, wind, hydroelectric, geothermal, these are the sources of renewable. Or non-renewable mein we have fossils, coal fuels, nuclear fuels as well, ya phir iske ilawa we have other forms just like we have oil. So these are all called a non-renewable source. Okay, now let's start, थोड़ा सा हम overview लेते हैं कि जो different energy generation होती है, means के electricity generation का जो process होता है using these sources वो किस तरह होता है. Let's start with the first, that is the solar, means के if you want to generate electricity from a solar, so how you can generate. So now this is a block diagram of a solar system, means के this is the working principle and the major components. First of all we have सोलर प्लेट्स या सोलर पैनल्स. ये सोलर पैनल क्या कर रहे होते हैं, दे टेक सनलाइट और उस सनलाइट को कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, बट इन अ डायरेक्ट करंट के फॉर्म में. नाउ दैट डायरेक्ट करंट इज बीइंग कन्वर्टेड इनटू द चार्ज कंट्रोलर विच कन्वर्ट्स विच वर्क्स, मीन्स के विच डिस्ट्रीब्यूट्स द चार्ज एंड देन विच इज टेकन टू द इन्वर्टर. इन्वर्टर क्या करता है, ये जो डी सी करंट है इसको ए सी करंट में, ऑल्टरनेटिंग करंट में कन्वर्ट करके फिर ये सप्लाई करता है होम को. ठीक है ना. नाउ इफ यू टॉक अबाउट द मेजर कॉम्पोनेंट्स ऑफ एनी पावर प्लांट, तो अगर हम सोलर की बात करें तो सोलर पावर प्लांट के जो मेजर कॉम्पोनेंट्स हैं दे आर द सोलर पैनल एंड द ट्रांसफार्मर. सोलर पैनल का काम क्या होता है, इट टेक्स लाइट ऑफ द सन, मीन्स के इसमें जो सोर्स ऑफ एनर्जी होगा दैट इज द सनलाइट, और सनलाइट को कन्वर्ट किस में करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में. देन इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज बीइंग डिस्ट्रीब्यूटेड यूजिंग द ट्रांसफार्मर. ट्रांसफार्मर का जो बेसिक पर्पज है दैट इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. इसका इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन से कोई भी मीन्स के इसका पर्पज जो होता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन नहीं होता, सिर्फ इसका पर्पज जो होता है द इलेक्ट्रिसिटी विच इज जनरेटेड उसको रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट करता है. सो दीज आर द टू मेजर कॉम्पोनेंट्स ऑफ द सोलर पावर प्लांट. अब आते हैं जो नेक्स्ट टाइप ऑफ पावर प्लांट है, दैट इज द विंड. सो विंड में क्या होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव विंड टर्बाइंस. तो विंड टर्बाइन का जो इनपुट होता है दैट इज द विंड, मींस के विंड इज बीइंग टेकन टू द टर्बाइन विच रोटेट्स. जब ये रोटेट करते हैं तो इसका मतलब ये होगा दैट विंड टर्बाइन इसमें जो एनर्जी कन्वर्जन होगी वो कुछ इस तरह होगी. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव विंड एनर्जी विच इज बीइंग कन्वर्टेड इनटू द काइनेटिक एनर्जी इन द विंड टर्बाइन. अब ये काइनेटिक एनर्जी कहाँ जाती है, विच इज द नेक्स्ट पार्ट, दैट इज द गियरबॉक्स. गियरबॉक्स क्या करता है, इट जनरेट्स अ मैकेनिकल एनर्जी, और ये मैकेनिकल एनर्जी जो ट्रांसफर होती है टू द जनरेटर. सो जनरेटर इज द पार्ट वेयर इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज बीइंग प्रोड्यूस्ड. सो यू मस्ट रिमेंबर द फंक्शन ऑफ दीज पार्ट्स अलॉन्ग विद देयर एनर्जी चेंजेस. ठीक है ना. क्वेश्चन किस तरह आता है, आपको इन पार्ट्स के फंक्शन पता होने चाहिए, प्लस आपको ये पता होना चाहिए कौन से फॉर्म मीन्स के कौन सा पार्ट ऑफ द पावर प्लांट है, उसका इनपुट कौन सा एनर्जी फॉर्म है और उसका आउटपुट कौन सा फॉर्म ऑफ एनर्जी है. जस्ट लाइक फॉर एग्जाम्पल इफ यू टॉक अबाउट द जनरेटर इन द विंड, सो जनरेटर इज टेकिंग मैकेनिकल एनर्जी एंड इट इज कन्वर्टिंग दैट मैकेनिकल एनर्जी इनटू द इलेक्ट्रिकल एनर्जी, एंड द इलेक्ट्रिकल एनर्जी विच इज बीइंग प्रोड्यूस्ड देन इट इज बीइंग डिस्ट्रीब्यूटेड यूजिंग द ट्रांसफार्मर. सो दीज आर द मेजर कॉम्पोनेंट्स ऑफ ए विंड पावर प्लांट. नेक्स्ट वी हैव हाइड्रो इलेक्ट्रिक. हाइड्रो इलेक्ट्रिक में क्या होता है कि अ वाटर इज बीइंग फॉलन फ्रॉम सर्टेन हाइट. तो इसके लिए आपको जो कॉम्पोनेंट्स रिक्वायर्ड होंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल वी मस्ट रिक्वायर अ रिजर्वायर और डैम जिसमें से वाटर फॉल किया जाता है. अब ये वाटर फॉल करता है तो इट मीन्स के इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है दैट इज बीइंग चेंज्ड. इसका मतलब है जो फर्स्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी वी हैव इन द हाइड्रो इलेक्ट्रिक दैट इज द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. जब ये वाटर फॉल करके नीचे आएगा तो एट द बॉटम वी हैव अ टर्बाइन. तो रिमेंबर दिस थिंग, टर्बाइन का मतलब होता है दीज दे आर जस्ट लाइक अ व्हील, सो दे रोटेट. सो जब ये रोटेट करेंगे तो इट मीन्स के टर्बाइन कौन सी एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, दैट इज द काइनेटिक एनर्जी. नाउ दैट काइनेटिक एनर्जी इज बीइंग यूटिलाइज्ड टू फॉर्म द इलेक्ट्रिकल एनर्जी इन द जनरेटर एंड देन दैट इज बीइंग डिस्ट्रीब्यूटेड यूजिंग द ट्रांसफार्मर.
So these are the major components and the electric and the energy changes taking place in the hydroelectric power plant. Now we have an other power plant which is the geothermal. Ab geothermal mein kya hota hai ke the heat from the hot rocks is taken as a source of energy. Ab ye function kis tarah karta hai? First of all, a water is thrown over the hot rocks. तो जब इसके ऊपर वाटर थ्रो किया जाएगा तो व्हाट विल हैपन बिकॉज ऑफ दिस हॉट रॉक्स स्टीम विल बी जनरेटेड. ठीक है ना, जब भी आप वाटर को इन रॉक्स के ऊपर आप थ्रो करेंगे तो व्हाट विल हैपन, इन रॉक्स की जो स्टीम है वो जनरेट होगी. नाउ दैट स्टीम इज टेकन टू द पावर प्लांट बिकॉज दिस स्टीम इज वेरी मच स्ट्रॉन्ग. ये स्टीम पावर प्लांट का जो नेक्स्ट पोर्शन है दैट इज द टर्बाइन. मीन्स के फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव हॉट रॉक्स. हॉट रॉक्स से जो स्टीम निकलती है विच इज इन फॉर्म ऑफ थर्मल एनर्जी या हीट दैट इज टेकन टू द नेक्स्ट पार्ट विच इज द टर्बाइन. और टर्बाइन का जो पर्पज होता है दैट इज टू प्रोड्यूस काइनेटिक एनर्जी एंड दैट काइनेटिक एनर्जी इज बींग यूटिलाइज टू फॉर्म द इलेक्ट्रिसिटी इन द जनरेटर एंड देन वी हैव द ट्रांसफार्मर. सो दीज आर द मेजर कॉम्पोनेंट्स ऑफ द जियो थर्मल पावर प्लांट. नाउ ये जितने सोर्सेज हमने डिस्कस किए रिमेंबर दिस थिंग, ऑल दीज सोर्सेज आर renewable sources. Means के यहाँ पर कहीं पे भी sources itself consume नहीं हो रहे. There is a misconception related to the geothermal कि we are taking hot rocks. Remember this thing, we are not taking hot rocks themselves. We are only taking the steam which is being generated from these hot rocks. Means के hot rocks जो हैं या जो rock है वो अपनी जगह पर वैसे ही रहेंगे, उनका जो mass है वो use नहीं कर रहे. हम सिर्फ उसमें से जो steam generate हो रही, we are taking that steam to generate the electricity. Now इसके अलावा वी हैव सम पावर प्लांट्स विच यूज नॉन रीन्यूएबल सोर्सेज जस्ट लाइक वी हैव कोल एंड ऑयल. अब हम देखते हैं कि यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी किस तरह जनरेट होती है. नाउ एज दीज आर द नॉन रीन्यूएबल सोर्सेज तो इट मीन्स के इन जो सोर्सेज का जो मास है इट सेल्फ इज टेकन एज ए टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी. तो वॉट हैपन्स कि अगर कोल या ऑयल है विच इज बींग टेकन टू द बॉयलर. अब ये बॉयलर क्या करता है, दिस burns this coal or oil. ये इस coal या oil को burn करता है. तो अगर ये burn करेगा तो again steam will be generated. So that steam is taken to the next part. तो इसका मतलब है boiler का जो output होता है that is the thermal energy or heat. और इसका input क्या होगा, जो भी आप source use करें coal, oil, जो भी fossils आप use करें that will be the input of the boiler. और वो boiler के बाद it produces thermal energy और वो thermal energy is taken to the turbine. और turbine का जो output होता है that is always a kinetic energy and that kinetic energy is taken to the generator which produces electricity and finally we have transformer for the distribution purpose. Okay, now we have an other type of power plant that is the nuclear power plant. Now remember this thing ke this is not a common type of electricity generation. Ye source bahut kam use kiya jata hai because of its very dangerous effect or you can say it's very limited production. Ye source jo hai bahut kam jagah use kiya jata hai. Ab yahan par kis tarah hota hai nuclear power plant mein, first part as in the coal or oil power plant it was a boiler. यहाँ पर क्या होता है, it's a nuclear reactor. अब nuclear reactor में क्या होता है, the radioactive element mostly it's the uranium. Uranium is you can say it's the most radioactive element, so that is being taken to the nuclear reactor. So again it's a non-renewable source, it means that uranium is being consumed, so that uranium is taken to the nuclear reactor. अब न्यूक्लियर रिएक्टर में एक फंक्शन परफॉर्म होता है दैट इज कॉल्ड न्यूक्लियर फिशन. अब ये न्यूक्लियर फिशन होता क्या है, आई विल एक्सप्लेन इट इन द नेक्स्ट स्लाइड. अब ये न्यूक्लियर फिशन से अगेन इट्स जनरेट्स द थर्मल एनर्जी सेम लाइक इट वाज डूइंग इन द फॉसिल्स और कोल पावर प्लांट. अब ये जो थर्मल एनर्जी जनरेट होती है देन इट इज टेकन टू द टर्बाइन देन जनरेटर एंड देन produce electricity distributed using the transformers. Ke jo remaining function hai that is the same as it was for the fossils ya coal power plant ka. Now ab hum aate hain what is mean by this nuclear fission. Nuclear fission kya hota hai, it's a process in which a radioactive element splits by the bombardment from an external source which simultaneously releases large amount of heat.
मीन्स के रेडियो एक्टिव एलिमेंट इज बम्बार्डेड विद एन एक्सटर्नल सोर्स, इससे क्या होता है कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट स्मॉलर न्यूक्लियाई में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, अलॉन्ग विद दैट इट रिलीजेस अ लॉट ऑफ एनर्जी। तो ये जो एनर्जी रिलीज करती है, मीन्स के रिलीज होती है इन द न्यूक्लियर फिशन प्रोसेस, दैट एनर्जी इज बींग यूटिलाइज टू प्रोड्यूस द इलेक्ट्रिसिटी। सो दिस इज द मीन्स के हाउ अ न्यूक्लियर फिशन वर्क। और ये न्यूक्लियर फिशन कहाँ पर होता है? इट अकर्स इन द न्यूक्लियर पावर प्लांट, मीन्स के न्यूक्लियर पावर प्लांट में जो इलेक्ट्रिसिटी की प्रोडक्शन होती है, दैट इज यूजिंग द प्रोसेस ऑफ न्यूक्लियर फिशन। नाउ देयर इज एन अदर प्रोसेस विच इज रिलेटेड टू द न्यूक्लियर फिशन, दैट इज कॉल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन। रिमेंबर दिस थिंग, दीज आर द टू सेपरेट प्रोसेसेस एंड दीज आर जस्ट ऑपोजिट। किस तरह ऑपोजिट है? देखिए, न्यूक्लियर फिशन में क्या हो रहा था, अ लार्ज न्यूक्लियर वॉज ब्रोकन इन टू स्मॉलर न्यूक्लियाई। लेकिन न्यूक्लियर फ्यूजन में क्या होता है, द प्रोसेस इन विच मल्टीपल न्यूक्लियाई ज्वाइन टूगेदर टू फॉर्म अवियर न्यूक्लियस। मतलब इसमें क्या होता है, जो स्मॉलर न्यूक्लियाई होते हैं, दे आर बींग कम्बाइंड टू फॉर्म अवियर न्यूक्लियस। तो जब ये हैवियर न्यूक्लियस प्रोड्यूस होता है, सो अगेन इन दिस प्रोसेस अ लॉट ऑफ एनर्जी इज बीइंग रिलीज्ड। कौन सी एनर्जी होगी? अगेन इट्स द थर्मल एनर्जी। सो ये जो थर्मल एनर्जी रिलीज होती है इन दिस प्रोसेस, सो दैट एनर्जी हैव सम यूजेस एज वेल। और ये प्रोसेस कहाँ पर अकर होता है? दैट अकर्स इन द कोर ऑफ सन। तो इट मीन्स के जो सनलाइट हम तक पहुंच रही है, सॉरी, सन की जो हीट हम तक पहुंच रही है, दैट इज बिकॉज ऑफ द न्यूक्लियर फ्यूजन प्रोसेस विच इज टेकिंग प्लेस इन द कोर ऑफ सन। नाउ इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट यू मस्ट नो कि वॉट इज न्यूक्लियर फिशन एंड वॉट इज न्यूक्लियर फ्यूजन, एंड न्यूक्लियर फिशन कहाँ पर यूज होता है और न्यूक्लियर फ्यूजन कहाँ पर यूज होता है, बिकॉज इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। नाउ मूविंग टू द क्वेश्चंस, नाउ फर्स्ट क्वेश्चन इज दैट What uses non-renewable energy? इनमें से कौन सा सोर्स है which is using a non-renewable energy? So we have just discussed the sources, geothermal, nuclear power plant, solar and wind. So इनमें से कौन सा सोर्स है which is a non-renewable? That is the nuclear power plant. Because इनके अलावा ये जो तीनों, they are the renewable energy sources.